Namaskar, I welcome you all to the next episode of our talk show, Bika Shetgut. The Government of India has launched various strategies and policies to develop the health system in India. In Tripura also, these schemes are being implemented. National Health Mission is playing a very crucial role to implement these schemes. So to have a glimpse of the various strategies being implemented in Tripura, we have with us the Mission Director of National Health Mission, Dr. Siddharth Singh Jaiswal. Sir, I welcome you to our talk show. Thank you. আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে স্বাস্থ্য পরিষেবাকে উন্নত করার জন্য ন্যাশনাল হেলথ মিশন বিভিন্ন পরিকল্পনা গ্রহণ করেছে, সে সম্পর্কে আজ আমরা আলোচনা করব। স্যার, ইমিউনাইজেশন ইজ এ ভেরি ক্রুশিয়াল ফ্যাক্টর টু হেল্প আওয়ার হেলথ সিস্টেম, সো ইন দ্যাট কেস ন্যাশনাল হেলথ মিশন ইজ প্লেইং এ ভেরি ভাইটাল রোল, সো উই জাস্ট ওয়ান্ট টু নো অ্যাবাউট দ্য রোল হোয়াট ইজ বিং প্লেড বাই দ্য ন্যাশনাল হেলথ মিশন। Like you rightly said, through immunization we can prevent the diseases. So right now we are providing vaccines free of cost for polio, DPT, that is diphtheria, pertussis, tetanus, and hepatitis B, Japanese encephalitis, measles, rubella, and rotavirus. So these vaccines we provide free of cost. And recently we have started the free vaccination at private hospitals also. So these category of vaccines will be provided free at certain private hospitals within the West Tripura district. Okay, so in private hospitals also we can get this immunization system? Yes. Okay. So apart from the sarkari jo hospitals hai, apart from that jo private hospitals hai, wahan par bhi aapka tie-up hua hai, aap National Health Mission ka private hospitals ke saath? Yes. Usme aisa tie-up hua hai ki jo bhi wahan pe bachche paida honge, to unko jo initial jo birth dose jo vaccination diya jayega, wo NHM unko supply karega. Wo बच्चे को इम्यूनाइज करेंगे और उसके लिए वो पेरेंट्स से कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं होगा, कोई भी पैसा नहीं दिया जाएगा। अच्छा, वो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, क्योंकि पहले क्या होता था प्राइवेट हॉस्पिटल्स में डिलीवरी करने से वो जो बेनिफिट्स इम्यूनाइजेशन का मिलता है वो वहाँ पर नहीं मिलता था, तो सरकारी हॉस्पिटल्स में जो डिलीवरी होते हैं वहाँ पर ही फ्री ऑफ कॉस्ट ये मिल जाता था। लेकिन इससे तो मतलब इसका कोई स्कीम का कोई नाम है अलग से? नहीं, ये एक्चुअली नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल के अंदर में जो वैक्सीन आते हैं वही फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे और उन्हीं प्राइवेट अस्पताल लो में मिलेंगे जिनके साथ हमने टाइप किया, जैसे आगे जो इंटरनल है नेशनल हेल्थ मिशन के साथ, जिनके साथ हमने अरेंजमेंट किया। उसके अलावा कई सारे ऐसे वैक्सीन होते हैं जो नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल के बाहर होती हैं, जैसे चिकन पॉक्स हो गया, फिर हेपेटाइटिस ए का वैक्सीन हो गया, न्यूमोकोकल वैक्सीन हो गया, पीसीवी जिसको बोलते हैं, ये सब नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल के बाहर की है। ये सब तो पेशेंट को अगेंस्ट पेमेंट ये वैक्सीन लेना पड़ता है। अच्छा, तो जो प्रधानमंत्री नेशनल डायलिसिस प्रोग्राम है इसके क्या क्या फीचर्स हैं? ओके, हमारे कंट्री में काफी सारे पेशेंट्स क्रोनिक किडनी डिजीज के हैं जिनको समय समय पर डायलिसिस का जरूरत पड़ता है, हीमोडायलिसिस का जरूरत पड़ता है। तो अंडर दिस स्कीम वी हैव एंटर्ड इनटू अ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग विद प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर्स एंड दे आर प्रोवाइडिंग डायलिसिस सर्विसेज एट सिक्स सेंटर्स इन दिस स्टेट, GB Hospital, IGM Hospital, then Gomti, Dalai, North, one more center is there. So this service is provided free of cost to the patient, and whatever transaction happens for the service, the service charges is being paid directly by the NHM to the service provider. Okay. So this is coming as a big relief for the patients of chronic kidney disease, because otherwise they have to pay around 1,000-1,500 for every dialysis session. Mm-hmm. And a patient of chronic kidney disease has to undergo say 4 to 5 or 4 to 10 sessions of dialysis in a month depending on the severity of the condition. Okay, जो किडनी का प्रॉब्लम है, हम लोग देखते हैं कि अभी बहुत सारे फैमिलीज में ही वो किडनी फेलियर का ये एक प्रॉब्लम है, तो इसमें अगर सरकार से ये जो बेनिफिट दिया जाता है तो डायलिसिस का इसमें यहाँ त्रिपुरा में कितना रिस्पॉन्स है? सर, रिस्पॉन्स इसका काफी अच्छा है। जैसे आईजीएम हॉस्पिटल में देखा जाए तो कॉन्स्टेंटली थ्रू आउट द मंथ, इवन कोविड टाइम्स में भी लगभग 1200 से 1500 डायलिसिस सेशंस पर मंथ होते हैं। इसी प्रकार से बाकी सारे अस्पतालों में भी ये कांस्टेंट फिगर रहा है। मतलब कोविड के टाइम पे भी जो उसके लिए जो कंज्यूमेबल्स लगते हैं, जो डायलिसिस जो फ्लूइड होती है, ये इसमें कोई कभी कोई लॉजिस्टिक्स का कोई इशू नहीं रहा, और ये सर्विस अन इंटरप्टेड तरीके से हम लोग प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर के थ्रू प्रोवाइड कर रहे हैं। तो नेशनल हेल्थ मिशन का जो है वो किसी प्राइवेट सेक्टर के साथ टाई अप
किया जाता है या फिर ऐसा कुछ मोड है क्या आप लोगों का? यस, इनफैक्ट हमारे काफी सारे सर्विसेज जो हैं जो हम प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर्स के साथ देते हैं, हम ओपन टेंडर के थ्रू उनको इनवाइट करते हैं और जो भी हमारे कंडीशंस को फुलफिल करता है उनके साथ हम टाई अप किए हैं। जैसे डायलिसिस इज वन ऑफ द सर्विसेज वी शुड प्रोवाइड, वी हैव अ फ्री सीटी स्कैन, वी प्रोवाइड इट एट नॉर्थ त्रिपुरा, देन वी प्रोवाइड फ्री सीटी स्कैन सर्विसेज इन धलाई एंड इन गोमती, नाउ टू मोर आर कमिंग in Punakoti and in South. We have already floated the tender, and in times to come we'll be entering into arrangement with the service provider which will be providing free service, free CT scan services to these two hospitals in addition to the existing three. Now then we have the free lab services. Free lab services at 19 centers across the state. The sample is collected by the private service provider and the report is given, and it is totally free of cost. These are basically the low volume, high end services. Okay. Low volume means jo test kam jinke zarurat padti hai aur jinka cost zyada hota hai wo test hum logon ne is tarike se arrangement karke rakha hua hai aur patient ko वो फ्री में दिया जाता है। फ्री में मतलब डायग्नोसिस से शुरू करके ट्रीटमेंट तक वो पूरा फ्री में मिलता है। वो टेस्टिंग जो पेशेंट का ट्रीटमेंट में मैनेजमेंट में जो भी टेस्टिंग होती है वो फ्री ऑफ कॉस्ट पेशेंट फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है। तो आपके ऐसे कोई मतलब एम्पैनल या कोई ऑर्गेनाइजेशन है या फिर थ्रू मतलब एवरी टाइम वो थ्रू टेंडर ही होता है? अभी जो एजेंसी है उसको हम लोगों ने आई थिंक 2-3 इयर्स के लिए हमने एंगेज करके रखा हुआ है। That agency is providing us the free lab services. There are certain terms and conditions also, जिसमें उनको बीच-बीच में अपने quality certifications हमें submit करने पड़ते हैं, और हमारी teams भी जाती है, facilities को inspection करती है, उनके lab का inspection करती है. So these are certain checks and balances which we as a government entity have on these service providers. This is like the same in all the service being provided by the private entities. अच्छा, मतलब 2-3 इयर्स तक वो सर्विस प्रोवाइडर सर्विस प्रोवाइड करते हैं। यस, उसके बाद डिपेंडिंग ऑन म्यूचुअल कंसेंट, इफ बोथ द पार्टीज लाइक एनएचएम एंड द सर्विस प्रोवाइडर दे एग्री, वी कंटिन्यू द सेम अरेंजमेंट फॉर अनदर फ्यू इयर्स, इफ नॉट देन वी फ्लोट अ फ्रेश टेंडर एंड एंगेज अ न्यू पार्टी। अच्छा, वो आपके सरकारी हॉस्पिटल्स के साथ ही उनका टाई अप हो जाता है? यस, सेंट्रली कर लेते हैं। सेंट्रली कर देते हैं। और किसी प्राइवेट हॉस्पिटल के साथ भी ऐसा कुछ टाई अप है उन ऑर्गेनाइजेशंस का जो नेशनल हेल्थ मिशन के तरफ से कर रहे हैं? प्राइवेट हॉस्पिटल्स में देखिए, जैसे हमने इंश्योरेंस की जो स्कीम थी लास्ट एपिसोड में जो हमने डिस्कस किया था, जन आरोग्य योजना, वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स के साथ है। जैसे त्रिपुरा में हमारा ILS और TMC के साथ है, तो जिसके पास वो JAY जन आरोग्य योजना का कार्ड होता है वो इन दोनों हॉस्पिटल्स में जाके फ्री में ट्रीटमेंट करा सकता है। जो कि हमारे पेशेंट्स को फ्री में ट्रीटमेंट देते हैं और जो भी ट्रांजैक्शन होता है वो NHM के साथ डायरेक्टली होता है। তাহলে আমরা দেখতে পাচ্ছি যে ন্যাশনাল হেলথ মিশন কিন্তু বিভিন্ন প্রাইভেট সেক্টরের সাথেও কিন্তু টাই আপ করছে, এবং এতে কি হচ্ছে আমরা সরকারি হাসপাতাল, বেসরকারি হাসপাতাল বিভিন্ন জায়গায় কিন্তু আমরা সেই পরিষেবাটা পাচ্ছি, এবং এই পরিষেবার কারণে কিন্তু আমরা দেখতে পাচ্ছি যে এই যে ন্যাশনাল ডায়ালিসিস যে প্রোগ্রামটা রয়েছে তাতে যে কিডনি পেশেন্টসরা রয়েছে, অনেক ফ্যামিলিতেই কিন্তু কিডনি পেশেন্টস থাকে এবং সেই ডায়ালিসিস করার সেই ইকোনমিক কন্ডিশন থাকে না বলে কিন্তু বিভিন্ন পেশেন্টরা বিভিন্ন জায়গায় মারা যাচ্ছে। এখন এই যে ন্যাশনাল হেলথ মিশনের এই প্রোগ্রামের মধ্যে এই যে ন্যাশনাল ডায়ালিসিস স্কিমটা রয়েছে এতে কিন্তু আমরা অনেকেই উপকৃত হব। তো স্যার, ইজ মিশন ডিরেক্টর আপ ইয়াহা পর ত্রিপুরা মে হ্যায়, বেসিক্যালি আপ স্যার কাহাঁ সে? আই বিলং টু আ হিস্টোরিক্যাল প্লেস, চৌরি চৌরা, ইট ইজ নিয়ার গোরখপুর ইন উত্তর প্রদেশ। সো দিস ইজ আ স্মল টাউন এন্ড পিপল দে আর ভেরি গুড, সো আই বিলং বেসিক্যালি টু চৌরি চৌরা ইন উত্তর প্রদেশ। कुछ स्पेशलिटी सर उस जगह के बारे में आप शेयर करना चाहेंगे? हाँ, हिस्टोरिकल इसलिए मैंने बताया क्योंकि वहाँ पे 1922 नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के टाइम पे वहाँ पे एक प्रोटेस्ट वायलेंट हो गया था, तो इन जेल को जला दिया गया था, जिसकी वजह से हमने पढ़ा भी था वो चौरी चौरा मूवमेंट जो है। इसके बाद महात्मा गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट कॉल ऑफ कर दिया था। ये हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है। बाकी लोग वहाँ के अच्छे हैं, सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा होता है वहाँ पे।
तो सर हमारा जो हम फिर से लौट के आते हैं नेशनल हेल्थ मिशन पर, सर नेशनल हेल्थ मिशन में जो हमारा ये सर्विस हम प्रोवाइड करते हैं रूरल एरियाज और अर्बन एरियाज में, तो ये सारे जो स्कीम्स है उसका अवेयरनेस आप कैसे करते हैं? देखिए सारे प्रोग्राम वाइज हम लोग के पास अवेयरनेस के लिए मटेरियल हम लोग के लिए डेडिकेटेड आईईसी सेक्शन है, इंफॉर्मेशन एजुकेशन कम्युनिकेशन सेक्शन है, और रिलेवेंट मटेरियल हम न्यूज़पेपर एड्स, देन रेडियो जिंगल्स, केबल चैनल में स्क्रोल, देन टॉक शोज लाइक दिस वन, देयर इज टू मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स, फिर मार्केट प्लेसेस में हम लोग माइकिंग कराते हैं, जो क्राउडेड प्लेसेस होते हैं, गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं, वहाँ पे हम फ्लेक्स लगाते हैं, लीफलेट्स देते हैं, पैम्फलेट्स करते हैं, फिर विलेज हेल्थ न्यूट्रिशन डे पे हम लोग स्ट्रीट प्लेस करते हैं, ड्रामा करते हैं, तो कई सारे हमारे प्लेटफॉर्म्स हैं, एलईडी स्क्रीन्स हैं जो स्मार्ट सिटी अगरतला स्मार्ट सिटी के एलईडी स्क्रीन्स के थ्रू हम लोगों ने एडवर्टीजमेंट शुरू कर दिया है, तो वी यूटिलाइज ऑल द प्लेटफॉर्म्स पॉसिबल टू कन्वे आवर मैसेज टू द पीपल अबाउट द सर्विसेज फॉर व्हिच दे आर एंटाइटल्ड। আর আমাদের যে টুকরাবাসীরা আছে যারা মনে করুন এই বিষয়ে জানে না, তারা ন্যাশনাল হেলথ মিশনের বিভিন্ন যে ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে অফিসগুলো আছে সেখানে গিয়েও তো এই ব্যাপারে জানতে পারে, মানে জেনারেল পাবলিক যদি কেউ জানতে চায় সে ব্যাপারে? ইয়েস, উই ট্রাই টু পুট দি রিলেভেন্ট আইসি ম্যাটেরিয়াল ইন অল দি হসপিটালস, ফর এক্সাম্পল যদি কোই ম্যাটারনাল সার্ভিস কে লিয়ে কোই স্কিম আতি হ্যায় তো উসকা হাম লোগ আইসি ओपीडी के बाहर कर देते हैं, प्लस जहाँ पे महिलाएं हमारी एडमिट होती हैं डिलीवरी से जस्ट पहले वहाँ पे हम लोग कर देते हैं, फिर अगर कोई इम्यूनाइजेशन रिलेटेड होता है तो वो हम एएनसी के टाइम पे ही कर देते हैं। वो जो रूरल एरियाज में जो सर सब सेंटर्स हैं, आंगनबाड़ी सेंटर्स है, वहाँ पर भी तो डिस्ट्रिक्ट मटेरियल्स मिलते होंगे, क्योंकि गांव में जब महिलाएं जाती हैं आंगनबाड़ी सेंटर में इम्यूनाइजेशन के लिए भी जाती हैं तो तब उनको देखने को मिलता है, वो इस बारे में आंगनबाड़ी वर्कर जो है वो लोग भी ऐसा कोई मीटिंग वगैरह कुछ कंडक्ट करते हैं क्या कि ये सब कुछ ये सारे जो स्कीम्स है सरकार के वो जानना चाहिए लोगों को? अगर देखा जाए तो जो हमारा हेल्थ का जो डिटरमिनेंट होता है depends on not just the health parameters but other things also, jaise aas paas ka sanitation safai bahut maine rakhti hai, logo ka nutrition bahut maine rakhta hai, to village level pe ek convergence jo aata hai sabhi scheme ko village level pe hum log village health sanitation and nutrition day ke madhyam se sabhi schemes ke bare mein wahan pe local community ko batate hain, generally iska jo venue hota hai ye anganwadi center mein rakhte hain, aur usme jo तीनों जो डिपार्टमेंट के जो फील्ड लेवल वर्कर्स होते हैं फील्ड फंक्शनरीज होते हैं वो आते हैं और अपने अपने स्कीम के बारे में बताते हैं और साथ ही साथ में सुविधाएं भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे आशाज होते हैं हमारे जो हेल्थ की साइड से आशा और एनडीडब्ल्यू होते हैं, फिर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की तरफ से आंगनबाड़ी वर्कर और आंगनबाड़ी हेल्पर होते हैं, फिर हमारे पंचायत की तरफ से मेंबर्स होते हैं, CRI members होते हैं, eminent personalities होते हैं, तो उससे एक एक complete एक coverage दिया जाता है कि village level में किस प्रकार से सारे schemes को हम लोग converge करके ज्यादा ज्यादा लोगों तक उसको पहुंचा सके, क्योंकि गांव में क्या होता है जो PRI members होते हैं जैसे ग्राम के प्रधान होते हैं तो उनका जो एक फिगर है वो एक बहुत ही क्रेडिबल फिगर है, क्योंकि गांव के लोग हेल्थ डिपार्टमेंट के जो वर्कर्स हैं एमपीडब्ल्यू या आंगनबाड़ी वर्कर्स है वो तो बोलेंगे ही स्कीम्स के बारे में, जब वो सुनते हैं कि ग्राम के जो प्रधान है वो इस बारे में कुछ बोल रहे हैं तो इसका क्रेडिबिलिटी और भी बहुत ज्यादा होता है, तो गांव के जो प्रधान से उनको भी क्या नेशनल हेल्थ मिशन से कोई ट्रेनिंग वगैरह दिया जाता है? देखिए प्रधान हो गए या फिर कोई एमिनेंट रिलीजियस लीडर्स हो गए, हमारे देश में रिलीजन को लोग बहुत सीरियसली लेते हैं, यस, तो रिलीजियस लीडर्स हो गए हैं तो उनके लिए भी हमारे मटेरियल्स होते हैं, अभी पिछले महीने ही हम लोगों ने नेशनल हेल्थ मिशन के जितने भी प्रोग्राम्स हैं कौन कौन उसके लिए एलिजिबल होते हैं, क्या क्या उसमें बेनिफिट्स मिलते हैं, उसका एक बुकलेट हमने पब्लिश कराया है और हमने उसको सर्कुलेट कराया है डाउन टू ईच एंड एवरी PRI members, इट हैज बीन सर्कुलेटेड, तो हर ग्राम पंचायत में ये बुकलेट अवेलेबल है? यस, विद द मैसेज ऑफ द ऑनरेबल CM त्रिपुरा, द मैसेज हैज बीन टाइप्ड डिस्प्लेड देयर, या इट हैज बीन डिस्प्लेड ऑन द फर्स्ट पेज ऑफ द बुकलेट एंड द अदर पेजेस इट हैज वेरियस स्कीम्स ऑफ द नेशनल हेल्थ मिशन एंड
the details which are required. तो सर जो विलेज हेल्थ एंड सैनिटेशन कमिटी है तो उनका क्या रोल होता है? ये कमिटी देखिए सबसे पहले तो स्कीम के बारे में अवेयरनेस लोगों को देते हैं, दूसरा जो सर्विस वो लोग प्रोवाइड करते हैं वो उस पर्टिकुलर ओकेजन पे वो लोग वो सर्विस प्रोवाइड कर देते हैं। अच्छा। जैसे अगर कोई गैदरिंग होती है गांव में किसी, तो उसमें अगर एंटीनेटल चेकअप होना है प्रेगनेंसी वाला तो वो कर लेते हैं, बच्चे आते हैं तो उनको इम्यूनाइजेशन कर लेते हैं, और किसी को कोई अगर डिफॉर्मिटी होती है किसी बच्चे को तो आरबीएस के केंद्र में उसकी स्क्रीनिंग कर लेते हैं, और आशाज का हम लोग जो है उसका एक शेड्यूल बना लेते हैं, साल भर का शेड्यूल बना लेते हैं, और ये हम पहले से डिसाइड कर लेते हैं कि इस पर्टिकुलर महीने का जो विलेज हेल्थ न्यूट्रिशन डे होगा उसमें क्या क्या टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करेंगे। तो एक अच्छा प्लेटफॉर्म होता है गवर्नमेंट की स्कीम्स के बारे में बताने में, लाइफस्टाइल के बारे में बताने में, जैसे आजकल ये पैंडेमिक का टाइम चल रहा है तो पैंडेमिक के बारे में अवेयरनेस करने के लिए, तो ये हम प्लेटफॉर्म इसको यूटिलाइज करते हैं। तो विलेज हेल्थ एंड न्यूट्रिशन डे होता है VHND, तो इस डे में आपके हेल्थ डिपार्टमेंट से कौन कौन होते हैं, या फिर ये कन्वर्जेंस है जब PRI मेंबर्स भी होंगे, हेल्थ डिपार्टमेंट के ऑफिशियल्स, और कौन से लाइन डिपार्टमेंट्स इसमें इन्वॉल्व है? प्राइमरली अगर देखा जाए तो हेल्थ होता है इसमें, RD डिपार्टमेंट होता है, देन स्वच्छ भारत मिशन के लिए डिपार्टमेंट होते हैं, देन न्यूट्रिशन के लिए जो हमारे सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट होता है, पोषण अभियान वो लोग देखते हैं। तो मेनली अगर देखा जाए तो ये 4-5 डिपार्टमेंट्स होते हैं जिनका इम्पोर्टेंट रोल होता है, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि न्यूट्रिशन जो है वो हमारे जो माएँ हैं घर में वो न्यूट्रिशन के ऊपर अभी भी इस एज में भी न्यूट्रिशन के ऊपर इतना ज्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं। तो इससे क्या होता है जब वो महिला गर्भवती होती है तो वो खुद ही इतना न्यूट्रिशन का इतना अभाव होता है उनमें कि इसके वजह से डिलीवरी होने के बाद जो बच्चा पैदा होता है उसको भी मतलब पोषण ठीक से नहीं मिल पाता है। तो इस बारे में न्यूट्रिशन के ऊपर नेशनल हेल्थ मिशन क्या कोई नया स्कीम है इसके ऊपर या कैसा काम चल रहा है इसमें? इसमें देखिए कुछ स्कीम्स जैसे अनीमिया मुक्त भारत होता है, अनीमिया मुक्त भारत में जैसे आपको पता होगा कि हमारे देश में 30% महिलाओं को अनीमिया पाया जाता है, तो उसमें फॉर एग्जांपल अनीमिया मुक्त भारत के अंदर में हम लोग आयरन फोलिक एसिड का सप्लीमेंट दे देते हैं, प्लस एक लाइफस्टाइल क्या क्या खाना चाहिए जो लोकली अवेलेबल जो वेजिटेबल्स होते हैं जिनसे उनका हीमोग्लोबिन बढ़ सकता है वो करते हैं, साथ ही साथ में जो डीवॉर्मिंग करते हैं क्योंकि डीवॉर्मिंग करने से वो जो पैरासाइट्स होते हैं जो हमारे न्यूट्रिशन हमसे ले लेते हैं और जिसकी वजह से एनीमिया होता है उसके बारे में बताते हैं, फिर हैंड वॉशिंग टेक्निक के बारे में बताते हैं, और हम नेशनल डीवॉर्मिंग जो डे है वो भी तो हम ऑब्जर्व करते हैं हर साल ही। यस यस, इस बार जैसे हमने 28 सितंबर से 5 अक्टूबर तक ये हमने कैंपेन चलाया था, साथ ही साथ में हमारे आशा वर्कर्स सारे स्कीम्स के बारे में स्क्रीनिंग किया था, जैसे मलेरिया, ट्यूबरकुलोसिस हो गया, लेप्रेसी हो गया, इवन कोविड का भी स्क्रीनिंग साथ ही साथ में चला था। तो इस टाइप से हम लोग कोशिश यही रहती है कि ग्राउंड में जाकर सारे के सारे प्रोग्राम्स का कन्वर्जेंस हो जाए, सारे प्रोग्राम्स के साथ कन्वर्जेंस हो के मतलब जो वहाँ पर जो गांव की महिलाएं जो होती है, माएँ होती है, जैसे आंगनबाड़ी सेंटर में होती है, तो उनको सारे स्कीम्स के बारे में उनको पता चले। यस, तो ये नेशनल डीवॉर्मिंग डे में भी तो हम लोग देखते हैं कि यहाँ तक कि स्कूल्स में भी वो टैबलेट्स बच्चों को दिया जाता है, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है हम देखते हैं कि जो माए मतलब बच्चों को भेजना नहीं चाहती है कि ये टैबलेट है खाएंगे, तो कभी कभी बच्चों को बुखार आ जाता है, और ऐसा इसमें जो IEC जो है आपने बोला है कम्युनिकेशन बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर मिसकम्युनिकेशन या फिर मिस इंटरप्रिटेशन रहेगा तो जो हमारा जो गोल है नेशनल हेल्थ मिशन का जो गोल है कि ये जो स्वास्थ्य परिसेवा है वो सब में डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, सबको पता चले इस बारे में, तो इसमें आपको क्या लगता है थोड़ा और इम्प्रूवमेंट क्या जरूरी है कम्युनिकेशन में? यस, वी ट्राई वेरियस वेरियस मेथड्स टू रिमूव सच काइंड ऑफ कम्युनिकेशंस फ्रॉम द माइंड्स ऑफ द पेरेंट्स। लाइक जब हम डीवॉर्मिंग कराते हैं तो डीवॉर्मिंग कराते समय क्लास के सामने सामने जो टीचर होती है वो भी साथ में एक टैबलेट लेते हैं, ताकि लोगों को ट्रस्ट रहे कि टीचर के ऊपर भी लोग काफी टीचर को काफी रिस्पेक्ट करते हैं। तो इस टाइप के तरीके हम लोग अपनाते हैं कि ज्यादा से ज्यादा करेक्ट इन्फॉर्मेशन पहुंचा जाए, मिसकम्युनिकेशन कम हो। आजकल के जमाने में जैसे सोशल मीडिया हो गया है तो इट इज अ डबल एज्ड स्वॉर्ड,
जितने अच्छे से उसमें पॉजिटिव इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, नेगेटिव भी उतने तेजी से ही होता है. तो वी ट्राई वेरियस टेक्निक्स, दैट इज व्हाई वी इन्वॉल्व रिलीजियस लीडर्स, द एमिनेंट पर्सनालिटीज, द सेलिब्रिटीज ऑफ द स्टेट, द पॉलिटिकल लीडर्स एट द स्टेट लेवल, लोकल लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल, टू गेट आवर मैसेज कन्वेड टू द टारगेट बेनिफिशियरीज. कम्युनिकेशन अगर अच्छा होता है तो जो भी स्कीम है वो हमारे ग्रास रूट लेवल के जो फंक्शनरीज है उनके थ्रू ही हमारे गांव-गांव में ये पूरा फैल जाता है. तो कम्युनिकेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट एक टूल है जिसके वजह से हमारे गांव के जो महिलाएं हैं, जो माएं हैं, जो एडोलेसेंट गर्ल्स है, जैसे ऐसा होता है कि कई कई स्कूलों में जो एडोलेसेंट गर्ल्स होते हैं 10th स्टैंडर्ड के, 11th स्टैंडर्ड के, वो भी घर में जाके मम्मी को पापा को बोलते हैं नहीं ये चीज आप ठीक नहीं कर रहे हो, खाने से पहले हाथ साबुन से धो, आप लोग खाना अच्छे से मतलब पका के खाओ. वो सब कुछ जो है वो स्कूल में वो सिखाने से बहुत ही इफेक्टिव रहता है. तो अभी इस पेंडेमिक का जो ये सिचुएशन है, कोविड का सिचुएशन है, इसमें नेशनल हेल्थ मिशन क्या रोल प्ले कर रही है? नेशनल हेल्थ मिशन के अंडर जो भी मेडिकल ऑफिसर्स हैं, हमारे नेशनल आयुष मिशन के आयुष मेडिकल ऑफिसर्स हो गए, डेंटल ऑफिसर्स, लैब टेक्नीशियंस, फार्मासिस्ट, ये सभी लोग हमारे फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं जो कि टेस्टिंग से लेकर ट्रीटमेंट ऑफ कोविड पेशेंट्स ये कर रहे हैं. साथ ही साथ में हम लोग NHM के साइड से जो कंज्यूमेबल्स होते हैं, लॉजिस्टिक्स, वो प्रोवाइड कर रहे हैं. मास्क हो गया, PPE लेयर्स हो गए, ग्लव्स हो गए. रिसेंटली हम लोगों ने हमारे स्टेट में 600 ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स दिए हैं जिसकी वजह से हमारे स्टेट में अराउंड 700 to 800 ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड्स हो गए हैं. अराउंड 80 वेंटिलेटर्स स्टेट में हैं. देन वी आर ऑल्सो प्लानिंग टू हैव ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट इन ऑल द डिस्ट्रिक्ट्स प्लस इन द IGM हॉस्पिटल एंड इन सिपाहीजला डिस्ट्रिक्ट. सो टोटल 8 ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स वी आर ट्राइंग टू इम्प्लीमेंट विद द हेल्प ऑफ द UNDP, United Nations Development Program. So these are some of the activities. Then again, like you said, we are creating awareness among the public what things we should be doing, what things we should not be doing through NHM. The most important thing is ki is time mein jab log hospital aana band kar diye hain, kam kar diye hain, OPD, IPD, to jo routine services hoti hain, jaise ki mother ka examination ho gaya, bachcho ka immunization ho gaya, then malaria ka treatment ho gaya, tuberculosis, these things we are providing simultaneously with COVID services and we are getting good results. Like immunization is more than 90% in our state. कोविड में भी हम देख सकते हैं कि बहुत लोग ऐसे हॉस्पिटल में जाने से ही कोरोना हो जाएगा, ऐसा एक मिस इंटरप्रिटेशन, एक मिस कम्युनिकेशन, एक गैप है यहाँ पर जिसके वजह से लोग हॉस्पिटल जाना नहीं चाहते हैं. मतलब बहुत ही ज्यादा जरूरी हो तो लोग जाते हैं वरना अवॉइड करते हैं. तो इस पेंडेमिक में हम लोग देख सकते हैं कि इस कोरोना को लेकर बहुत सारे ऐसे मैसेजेस भी डिलीवर होते हैं तो जैसे व्हाट्सएप होते हैं जो मतलब एकदम ही रॉन्ग है, लेकिन फिर भी लोग इसको ध्यान में रख के बहुत पैनिक हो जाते हैं. तो इस बारे में आप क्या बताना चाहेंगे? We should always have some reliable source of information. जो गवर्नमेंट के प्रेस नोट्स होते हैं, then we have various circulars by the government. उस पे विश्वास करना चाहिए तो ज्यादा अच्छा होगा. Otherwise, there is a lot of misinformation regarding this pandemic among the people. Testing नहीं कराना चाहिए, फिर mask पहनने से कुछ नहीं होता है, gathering करने से कुछ नहीं होगा. So these kind of misinformation should be countered. तो उसके लिए बेस्ट वही होगा जो रिलायबल सोर्सेज होते हैं उनसे ही केवल इन्फॉर्मेशन लिया जाए. अदरवाइज जो पैरेलली जो अनरिलायबल सोर्सेज आते हैं उनको ना ही हमें उस पर सोच विचार करना चाहिए, ना ही हमें उसको आगे प्रोपोगेट करना चाहिए, उसको वहीं पे स्टॉप कर देना चाहिए. क्योंकि कोरोना में जैसे हैंड वॉशिंग का वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, फिर जब हम बाहर निकले तो मास्क यूज करना, सैनिटाइजर यूज करना, तो ये सब अभी हम देखते हैं जब भी हम निकलते हैं. मतलब ऐसा बाहर ऐसा मतलब या फिर मार्केट में ऐसा कुछ बहुत ही कम लोग होंगे जो मास्क यूज नहीं करते. ये अभी एक ट्रेंड ही हो चुका है कि मास्क यूज करना चाहिए, फिर भी हम देखते हैं किसी किसी मतलब मार्केट एरियाज में या फिर कभी किसी शॉपिंग मॉल्स में लोग फिर भी गैदर करते हैं. तो आपको क्या लगता है इसमें कम्युनिकेशन का कोई गैप है क्या या लोगों को और भी जागरूक होना चाहिए? यस,
we are constantly trying this mask enforcement because this one finally कलेक्ट करते हैं, प्लस फ्री मास्क भी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। एनएचएम की तरफ से हमने वेरियस गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को ऑलमोस्ट 50,000 क्लॉथ मास्क हमने ऑलरेडी फ्री ऑफ कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूट किया है, प्लस अगरतला म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के साथ कोऑर्डिनेट करके हम लोग फ्री मास्क मार्केट प्लेसेस में भी देते हैं, पेनल्टी भी कलेक्ट करते हैं। तो कई तरीकों से हम लोग आउटरीच करना चाह रहे हैं, माइकिंग कराते हैं, लोगों को बताते हैं थ्रू आर सेलिब्रिटीज, थ्रू पॉलिटिकल लीडर्स, व्हाट शुड बी डूइंग, व्हाट शुड नॉट बी डूइंग। समहाउ कॉम्प्लेसेंसी आ जाती है, इट इज गोइंग टू बी वेरी चैलेंजिंग फॉर द अपकमिंग टाइम्स। फेस्टिवल टाइम रहेगा, काफी लोग कहते हैं दुर्गा पूजा है सामने, तो बहुत ही एक चैलेंजिंग मैटर रहेगा। यस, क्योंकि यहाँ पर तो लोग, ये फेस्टिवल ऐसा ही है कि यहाँ पर लोग गैदर होना चाहेंगे, मतलब इसमें बहुत ही क्रूशियल एक पार्ट होगा कम्युनिकेशन का, जैसे माइकिंग के थ्रू हो या फिर बहुत सारे ब्रोशर्स डिस्ट्रीब्यूट करके हो, लोगों को समझाना कि किसी भी हालत में गैदरिंग नहीं होना चाहिए। यस, इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो हमारे क्लब्स होते हैं, पूजा पंडाल कमिटीज होती है, उनके साथ मीटिंग, वेरियस मीटिंग्स किया गया है। अपने पंडाल के साथ साथ वो कोरोना रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देंगे, पैम्फलेट्स देंगे, वॉलंटियर्स रहेंगे, तो हर पंडाल में ही ऐसे पैम्फलेट्स रहेंगे, और उसके साथ सैनिटाइजर और मास्क वो वगैरह भी होंगे क्या, मतलब अगर कोई ऐसा मिले, कोई ऐसा दिखे कि जो विजिट करने आया है उसके पास मास्क नहीं है, तो इस बारे में भी अगर मतलब कोई फेस मास्क दे या फिर सैनिटाइजर दे वहां पर मिले, तो ये ऐसा कुछ पॉलिसी कुछ नया बनने वाला है क्या? मतलब ऐसा कोई पॉलिसी तो नहीं है, बट डेफिनेटली दीज सोशल एक्टिविस्ट्स, दीज ऑर्गेनाइजेशंस ऑन देयर ओन इनिशिएटिव, दे कैन टेक दिस थिंग, दे कैन टेक अप दिस थिंग थ्रू देयर वॉलंटियर्स। इफ समबडी इज नॉट हैविंग अ मास्क, दे कैन प्रोवाइड इट टू देम, दे कैन प्रोवाइड हैंड वॉशिंग फैसिलिटीज टू देम, देन नो मास्क नो एंट्री काइंड ऑफ सिस्टम कैन बी इंट्रोड्यूस्ड। इफ यू आर नॉट हैविंग अ मास्क, यू विल नॉट बी अलाउड एंट्री। अभी पंडाल में भी ऐसा अगर डिस्प्ले है, नो मास्क नो एंट्री, so for that we have to have active cooperation from everyone. Yes, from the organizers of the festival, from the public, from media, from everyone basically. Yes, so that should be a joint effort, right? তাহলে আমরা দেখতে পাচ্ছি যে করোনার সময় আমাদের যদি বাঁচতে হয় তাহলে কিন্তু আমাদের মাস্ক অবশ্যই ব্যবহার করতে হবে, হাত ভালো করে সাবান দিয়ে ধুতে হবে, স্যানিটাইজার ইউজ করতে হবে, এবং এই ন্যাশনাল হেলথ মিশন থেকে কিন্তু এই করোনার যে প্যান্ডেমিক রয়েছে এর মধ্যে কিন্তু বিভিন্ন বড় একটা ক্রুশিয়াল রোল প্লে করেছে, এবং এই আইসি ইনফরমেশন এডুকেশন কমিউনিকেশন এটা কিন্তু খুব ইম্পর্টেন্ট। এই যে গ্রামে আমাদের বিভিন্ন যে পরিষেবাগুলো, স্বাস্থ্য পরিষেবাগুলো দেওয়া হচ্ছে ন্যাশনাল হেলথ মিশন থেকে, সেগুলো কিন্তু একমাত্র আইসির দ্বারা, কমিউনিকেশনের দ্বারাই কিন্তু সেগুলো পৌঁছানো হচ্ছে। सर, तो इस बारे में हमारे त्रिपुरा वासी को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं बोलना चाहूंगा कि सरकार जैसे बार बार बोल रही है मास्क व्यवहार करने के लिए, देन तभी बाहर निकलिए जब आपको जरूरत है, और जब बाहर निकलते हैं तो मास्क लगाइए, आपसी दूरी बना के रखिए, कम से कम 2 गज की दूरी होनी चाहिए, फ्रीक्वेंटली हैंड वॉश कीजिए, अपना पर्सनल हाइजीन पे ध्यान दीजिए। ये सब कोरोना स्पेसिफिक जो बिहेवियर्स हैं, लाइफ स्टाइल है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन देना चाहेंगे। साथ ही साथ में अगर आपको कुछ सिम्टम हो रहा है तो यू शुड गो फॉर टेस्टिंग। अगर आप पॉजिटिव आ भी जाते हैं तो यू विल नॉट बी फोर्स्ड टू स्टे इन अ कोविड केयर फैसिलिटी, देयर इज एन ऑप्शन ऑफ होम आइसोलेशन for which from NHM we have already provided 6,000 pulse oximeters across the state. Okay. जो भी home isolation में जाएगा उनको self monitoring, health monitoring के लिए एक pulse oximeter plus जो necessary medicines होते हैं और supplements होते हैं वो दिए जा रहे हैं। So there is no need to panic basically. आपको अगर symptom हो रहा है तो they should be going for this testing. अपने आप को isolate कर दीजिए, परिवार के साथ घुलिए मिलिए नहीं, बाहर मत जाइए। 99% केसेस में ये मतलब अपने आप रिकवरी हो जाती है। मोर्टेलिटी अगर देखा जाए इस वायरस का तो 1%, बट उस दौरान आपको बहुत सेफ रहना पड़ेगा। थैंक यू वेरी मच सर फॉर कमिंग टू आवर शो। सो वी हैव कम टू एन एंड ऑफ आवर टॉक शो।
আমরা দেখতে পেয়েছি যে ন্যাশনাল হেলথ মিশন কিন্তু একটা বিশাল বড় রোল প্লে করছে আমাদের স্বাস্থ্য পরিষেবাকে উন্নত করার জন্য, এবং তার সাথে সাথে আমাদের এই করোনা প্যান্ডেমিকের সময়ও কিন্তু ন্যাশনাল হেলথ মিশন বিশাল বড় একটা রোল প্লে করেছে। এবং আমরা যাতে সুস্থ থাকতে পারি এই প্যান্ডেমিকের সিচুয়েশনে, আমরা যাতে নিজেদেরকে আইসোলেট করে রাখতে পারি, যদি কোনোভাবে কোনো ধরনের করোনা পজিটিভ কোনো ধরনের আমাদের মধ্যে সিমটমস থাকে তাহলে আমরা নিজেদের ঘরে আইসোলেটেড হয়ে থাকবো, সেই বিষয়ে কিন্তু ন্যাশনাল হেলথ মিশনের রোলটা অনেকটাই গুরুত্বপূর্ণ। So we hope that in the coming days, National Health Mission will work much more efficiently, and this will surely improve our health standard. Namaskar.